मौसम के बदलते ही कोल्ड एंड कॉफ की प्रॉब्लम ज़्यादातर सभी को हो जाती है। इसके लिए कुछ घरेलू ड्रॉप्स बनाते हैं। सबसे पहले अदरक को पीसकर उसका जूस निकाल लेंगे। फिर एक पैन में पानी डालकर उसमें मिश्री डालेंगे, मुलेठी का टुकड़ा, एक दालचीनी का टुकड़ा और कुछ लौंग डालकर इसे बॉईल कर लेंगे। फिर इसमें अदरक का जूस ऐड कर लेंगे, थोड़ी काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा काला नमक और थोड़ी सी हल्दी डालकर मिक्स कर लेंगे। इसमें जो मुलेठी, दालचीनी और लौंग डाला था उसे बाहर निकाल लेंगे। गैस को बंद करके इसमें हनी डालेंगे, थोड़ा सा मेंथॉल डालेंगे और इसके ड्रॉप्स डालकर इसे सेट कर लेंगे। बाद में ऊपर से पाउडर शुगर डालकर इसे एक बॉटल में भर के स्टोर कर सकते हैं और जब मर्जी आप इसे यूज कर सकते हो। सर्दी खांसी शुरू होते ही इसे खा लीजिए, आपकी सर्दी खांसी झट से ठीक हो जाएगी।